धीरे से। जितनी भी तेज श्वास चलने वाली आपको ये है ना एक्सरसाइज, उनमें चेहरे की आकृति का विशेष ध्यान रखना। आनंद के भाव होने चाहिए चेहरे पे। जब भी तनाव आने लगे ना, धीरे धीरे उसको ठीक करते जाए। नमस्कार की मुद्रा। रुक जाएंगे, शांत बैठ जाएं। ये तीनों एक्सरसाइज यदि आपने श्वास की ठीक कर ली तो बीमारी आपके पास पटकने की भी नहीं है। इसको ध्यान रखे ब्रो हमेशा। अब हमने क्या किया, यहां से यहां तक हमने ठीक कर ले इस एक्सरसाइज के द्वारा। 30 के बजाय 60 पे ले जाओ, 90 पे ले जाओ, जितनी आपकी कैपेसिटी है। जोर नहीं लगाना, लेकिन मुट्ठी बंद करके करेंगे भस्त्रिका। सांस बढ़ते हुए ऊपर, पूरा वहां ले जाए, छोड़ते हुए। श्वास बाहर दिखती रहनी चाहिए आपकी छूटती हुई। इसमें सांस लेना भी है, छोड़ना भी है। 100 बार सांस को बाहर निकालो। आंख बंद करके एक्सरसाइज में खो जाओ बिल्कुल। सांस पे ध्यान रखो, मुट्ठी बंद करने पर, खोलने पर। सब कुछ झोंक दीजिए अपना इसमें। विश्राम, शांत। अब आपके दोनों नासिका छिद्र बराबर चले हुए होंगे। ओम। अब करेंगे खैर, अब करेंगे हम कपाल भाती मनोयोग के साथ में। गले से पूरा सांस भरे। तीनों एक्सरसाइज कमाल किया है। रुक जाएंगे, शांत बैठे। ध्यान सांसों पे लगाते और शरीर में होने वाली प्रतिक्रिया पे ध्यान दें। कहाँ क्या चल रहा है। जो बीपी से पीड़ित है ना, शुगर से पीड़ित है, वो उस एक्सरसाइज को जैसे कल बताया था, आज मैं रोजाना रिपीट करूंगा उसको। बीपी बिल्कुल भी नहीं रहेगा। आप आज नाप लो और उसके बाद में 3 दिन के बाद में बीपी नोट कर लेना, फिर उसके बाद में बीपी नहीं रहेगा। अब करेंगे अग्निसार क्रिया। पूरा श्वास भरेंगे पेट में, यहाँ आगे की ओर झुकते हुए श्वास को भरें। गर्दन ऊपर उठा ले, श्वास को बाहर छोड़ते हुए गर्दन नीचे। तीनों बंद लगा लेंगे। पेट को धीरे से बीच में से आगे पीछे करने का प्रयास करें। कुछ समय लगेगा, लेकिन धीरे धीरे अपना आप होने लगेगी। दोबारा फिर सांस भर लें। नाभि को रीढ़ की हड्डी से मिलाने का प्रयास करें। तीनों बंद लगा दें। प्लावनी प्राणायाम। श्वास भर ले।
अंगूठा दूर रखते हुए। नाभि से नीचे का भाग, देखो कितनी लयबद्धता के साथ में चल रहा है, ऑटोमेटिकली, कोई कह नहीं रहा है। रुक जाएंगे जैसे कदम ताल मिला के चलते हैं। अनुलोम विलोम, पूरा श्वास भरें बाएं से, आवाज को थोड़ा कम करने का प्रयास करें, दाएं से छोड़ दें। श्वास भरे दाएं से, बाएं से निकाल दें, बाएं से छोड़ते हुए रुकेंगे। अब करेंगे कर्ण शोधन प्राणायाम, दोनों स्वर से भरें। कान के पर्दे दबा दें। उज्जाई प्राणायाम, गले से खींचना, इसी बार लंबा खींचते हुए रोक देंगे। जैसे जैसे अब ठंड लगने लगी ना, तो सूर्य भेदी चंद्र भेदी कर सकते हैं हम यहाँ। श्वास भरें, बायां स्वर बंद कर लें, पूरे मनोयोग के साथ में भरना है। बाएं स्वर से श्वास भर ले, आज आपने देखा होगा कि आपके फेफड़े पूरे खुले हुए थे पहले, कितना जबरदस्त प्रभाव है इसका, यहां तक पहुंचता है इसका प्रभाव, नीचे तक, जहां पसली हमारी। क्योंकि अब हम जो है बिल्कुल रास्ते साफ हो चुके, हमारे रास्ते में कोई अवरोध नहीं है, सड़क बिल्कुल मतलब खाली है। जैसे भी ट्रैफिक चलेगा ना, दौड़ता हुआ दिखाई देगा आपको। खैर चलो जी, सिंह ना कर ले, श्वास भरे, रुक जाएंगे, खड़ा कर ले।